जिस तरह हम सबको मालूम है कि अफगान अफगानिस्तान हमारे एक एकसाया मुल्क है और अफगानिस्तान के साथ हमारे कई अदवार में अच्छे रवाबित रहे हैं और जब भी अफगानिस्तान पे कोई मुश्किल वक्त आया है मेरे ख्याल में ये हिस्ट्री गवाह है कि पाकिस्तान ने अफ़ग़ानों के साथ बहुत मुश्किल वक्त में साथ दिया है और यहाँ पर इनको काफ़ी जब ये माइग्रेट हो के यहाँ आ गए और, और इनको यहाँ सहूलतें दी कैम्प इनके बन गए और इनको यानी जिस तरह फेसिलटेट कर सकते थे आ, पाकिस्तानी हुकूमत ने इनके को कोर्बानी दरे देने से दरेग नहीं किया और इनको कम से कम तीस साल इस सरजमीन पे इनको यहाँ पर रहने दिया और इनको यहाँ पर हर किस्म की मावनत की और आ, फिर जब भी अफगानिस्तान में कोई चेंज आई है तो अब सबसे पहले पाकिस्तानी हुकूमत ने वहाँ की आवाम की मंशा पे जो भी हुकूमत बनती है अब पाकिस्तान की तरफ से सबसे पहले उनको तस्दीम किया जाता है तो कहने का मकसद ये है कि जिस दिन ये वाक़ हुआ हमें ये उम्मीद नहीं थी कि अफगान सरजमीन से हमारी सरजमीन पे कोई इस तरह की फायर हो जाती है या अफगानी बाई जिसको हमने काफ़ी कुर्बानी भी दी है और इनसे हमें ये उम्मीद नहीं थी कि इन्होंने अपने तोपों की रुख पाकिस्तान की सरजमीन का तक तरफ करके अपने चमन के हमारे जो बेगुनाह शहरी थी शहरी आबादी पे इन्होंने एक बड़ी हथियारों से हमले किए और हमारे बेगुनाह लोगों को शहीद किया तो इनकी यकन हम सारे पाकिस्तानी मजम्मत भी करते हैं और हमें उम्मीद भी नहीं थी इन्होंने एक ऐसे काम किया इस पे थोड़ा बहुत जो हम हिस्ट्री में चले जाए मेरे ख्याल में अफगान जो हमारी भाई है इनसे नाम ये उम्मीद करते थे ना मजिद उम्मीद कर सकते हैं इस तरह कभी कभार हम जब सुनते थे कि अफगानिस्तान के अंदर काफ़ी बाहर के लोग आके यहाँ पर यानी पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक यहाँ पर आके अभी इन्होंने अपनी एक्टिवटियाँ शुरू की हैं और पाकिस्तान मुखालिफ इन्होंने अपने टीमें तश्कील दी हैं और इससे यह अंदाज़ा हम कर सकते हैं कि ये तालिब नहीं है ये अफगान आवाम नहीं है अफगान फोर्सेस है यहाँ पर पाकिस्तान के मुखालिफ लोग बैठे हैं और इनके कहने पे ये हरकत हुई है और मज़ीद भी अगर इसी तरह सिलसिला चला तो हमें हम यकीन नहीं कर सकते कि वहाँ पे कोई एक स्टेबल हकूमत है वहाँ पर अकूमत जो है फिलहाल ये हम ये इस वाक़े के बाद हम ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि अब अफगान अवाम की हकूमत नहीं, नहीं है और अफगान अवाम की मंशा के मुताबिक हकूमत नहीं है और यहाँ पर बाहर के लोग आके इन्होंनेकूमत आग, संभाला है सिर्फ नाम फ्रंट पे अफानित कुछ तालुबान ज़रूर होंगे लेकिन ये यहाँ पर पाकिस्तान के मुखालिफ इंडियन हुकूमत है ये इसराइल की सपोर्टेड हुकूमत है और यहाँ पर अमरीकन नवाज़ हुकूमत है और जैसे भी हम कहें ये मेरे ख्याल में इसको हम ये कह सकते कि ये मोनी साहब थोड़ा सा आपने बारी में फिर आप जवाब दे दे बेशक क्योंकि हमने इनको हर वक्त सपोर्ट किया, एक को किया, किया को तस्लीम किया है लेकिन जिस तरह सरजमीन को इन्होंने निशाना बनाया तो ये कभी मेरे ख्याल में अपने सरजमीन पर हम कभी भी कम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं हम अपने आवाम की खून पे हम कम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं चाहे जो भी हो जाहिर सी बात है जब जिसकी नीयत हमारे खिलाफ इस तरह हो तो जाहिर सी बात है फिर हमारे भी वो इस तरह की उम्मीद ना रखे जिस तरह पहले हमारी इनके साथ एक जूता थे लेकिन ये एक जाहिर सी बात है सर में अपने वतन अजीज है अपने मुल्क अजीज है अपने मुल्क के आवाम अजीज़ है बाद में फिर हम अपने साये की सोच सकते हैं लेकिन जब हम साये की नीयत इतनी ख़राब है हमारे लिए तो फिर जाहिर सी बात है अम उनके ख़िलाफ़ फिर जो भी हमें कहना और करना चाहिए फिर आज़ाद अपने पैसलों ने पाकिस्तान हमारा मुल्क है हम पाकिस्तान के वफादार हैं, लेकिन हम नंबर बनाना नहीं चाहते छोटी मुंह बड़ी बात अफ़गान हुकूमत अफ़गान आवाम की तर्जमानकूमत है अफ़गान हुकूमत फान अवा की वारिस हकूमत है चूंकि वो उसका तालुक इस्लाम से है और इनका हुत इस्लामी है तो हमारे लिबरल हजरात को ये बात काबिल बर्दाश्त नहीं है इतनी छोटी सी एक वाक्य और हादिसा रोनमा तो होने के बाद इतना बड़ा रस्क लेना कि पूरी अफगान हुकूमत को इसराइल का हुकूमत करार देना जबकि वो हमारे मजहबी हुकूमत है इस्लामी हुकूमत है इसराइल को तस्लीम करने की बात यहाँ इस सरजमीन पे हमने सुनी है मगर अफगानिस्तान के सरजमीन पे इस हुकूमत के मौजूदगी में हमने किसी से भी नहीं सुनी जनाब ये स्पीकर मैं करारदाद पेश करने वाला मज्जद रुकन से ये अपील करता हूँ कि अफगान हुकूमत के हवाले से अंदाज़ में जिस अंदाज में उन्होंने बात की इस पे माजरत कर ले। जब यहां पे रूस था अफ़गानिस्तान में रूस आया था अफगानिस्तान को कब्जा किया इन ही मोतवालियों ने उसका मुकाबला करके सुने को मुल्क से बाहर धकेल दिया और उसका जनाजा निकला स्वेत योन मुतफ्रक रियासतों में बच गया जब उसकी बारी ख़त्म हो गई तो अमरीका आई नेटो उनके साथ था और तमाम मिलत कुफ्रिया इन आजादी के मतवालियों के मुकाबले में खड़े होके दुनिया के तमाम आलाते हर वो जंग तमाम जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके इन हुर्रियत पसंदों ने इन अफगान के वारिसों ने इन आवाम के तर्जमान ने इन मुजाहिदों ने एक नहीं सौ नहीं हजार नहीं लाख नहीं क्रूर के करीब शौदा दे के अफगानिस्तान को आजाद किया और नेटो और मिल कुफ्रिया को अफगानिस्तान के आजादी के खिलाफ उसके आजादी को सल्ब करने की कोशिश में लड़ते मरते मरवाते तो बाहर नकेल दिया एक रुकन असम्बली के हैसियत से मैं महजल रुख से अपील करता हूँ और ये इतिजाज करता हूँ कि अपने वापस अपने अल्फाज जो हमारे इस्लामी बरदर मुल्क अफगानिस्तान मुसलमान मुल्क है की आप, आप नहीं है ने जो है करारदाद पेश कर दिया उसने इस पर सोचा होगा कि पेश करना है कि नहीं करना आप अपनी बात करें लेकिन उन्होंने अपनी बात नहीं की इसराइल की सियासत की इसराइल की सियासत की निशानदेही की इसकी अगर जरूरत नहीं थी तो हमारी बातों की अगर जरूरत नहीं है तो इनकी बातों की भी जरूरत नहीं थी आप खुद को समझा देते तो मैं रुकन से एक बार फिर अपील करता हूं कि अपने वापस शुक्रिया